और कितने ही चौपाए हैं जमीन में, तुम देखते हो वो अपना रिस्क उठाए तो नहीं फिरते। ये परिंदे जो हैं, क्या इनका रिस्क इनके पास स्टोर में कहीं होता? हजरत मसीह का एक बड़ा प्यारा जुमला है सर्मन ऑफ द माउंट में, क्यों फिक्र करते हो, अपने हवारियन से कह रहे, क्यों फिक्र करते हो कि क्या खाएंगे? तुम जंगल की चिड़ियों को नहीं देखते कि वो खाली पेट अपने घोंसलों से निकलती हैं और शाम को आसूदा होकर वापस आती हैं? उनके पास कहीं कोई जमा तो नहीं है, कोई जखीरा तो नहीं है गंदुम का या किसी और चीज। तो जो आसमान के परिंदों को खाने को देता है, क्या वो तुम्हें नहीं देगा?